हेलो। एक बार की बात है, एक बंदर और एक कुत्ता जंगल में रहते थे। बंदर हमेशा कुत्ते को चिढ़ाता था, लेकिन कुत्ता कुछ नहीं कहता था। एक दिन बंदर ने कुत्ते का खाना चुरा लिया। कुत्ता गुस्से में भौंकने लगा। बंदर डर कर पेड़ पर चढ़ गया, लेकिन फिसलकर गिर पड़ा। कुत्ते ने उसकी मदद की। तभी से दोनों अच्छे दोस्त बन गए। सीख: मजाक उड़ाने से दुश्मनी होती है, लेकिन मदद से दोस्ती।